यार करो जब माल लवाउण दी जगह ही नहीं हैगी। जाना मंडी है। हाँ हाँ कर लेना कर। चलो बाहरों लोग पानी च पूरी कर दे। हरदेव सिंह जी परेशानी बहुत ज्यादा है जी। ये माल डूबन दिया सीवरा दे अहीं खाप के उन्होंने तो उच्चे थां लाउण दिया जी। लोडिंग नहीं हो रही, लिफ्टिंग नहीं हो रही, बहुत ज्यादा जी। माल थले डूबन दिया जी। बारिश और होगी तो बोरियां सारी डूब जाएंगी। इतनी नीवा थां है। बारिश ना बहुत ज्यादा अं दुखी हाँ जी। अं तो बोरियां लाउण डे जी, भिजन दियां बुरा हाल आ। कोई सानू सीवरेज तो चुकिया कोई फाटा बनाउणियां। हाँ जी हाँ जी मांग जी सारी लिफ्टिंग होनी चाहिए। लिफ्टिंग का देखो कितना बुरा हाल आ। मैं नरेंद्र बहल साबका प्रधान आरती एसोसीएशन दाना मंडी भगतांवाला। बस सब मीह पिया जी, हुण की मुश्किल का सामना करना पड़ा। देखो मीह पै गया, नीवीं थां दे विच जिन्ना भी माल आ वो सारा भिज गया। कुछ बोरियां दे विच बहुत पानी थल्ले खड़ा हो गया। मैं सरकार नूं पहलां भी बेनती करदा सां भी जिन्हां नूं टेंडर देने उन्हां कोल गड्डियां होणीਆਂ बहुत जरूरी होनी चाहिए है, पर टेंडर उन्हां नूं दित्ता गया है जिन्हां कोल एक भी गड्डी मौजूद नहीं। जिहड़ी भी गड्डी दी माल दी कोई माड़ी मोटी 0% लिफ्टिंग हो रही है वो आरती अपनी गड्डी लैके किसी रिश्तेदार की जाके तो मंग के यार दोस्त को वो चुका रहा। टेंडर वाले को एक भी गड्डी नहीं है। जे बारिश होर ज्यादा पैंदी है जिन्ना भी माल खराब होगा सरकार का होगा, आड़तियां का माल नहीं होगा। आड़ती एक भी पैसा भरन नूं तैयार नहीं होगा। कितनी बोरी पई है जी? इस वक्त तकरीबन 9 लाख बोरी जी मंडी दे विच पई आ, जिहदा वख-वख एजेंसियां दा पनग्रेन मार्कफेड वेयर हाउस एफसीआई की मंग सरकार। मैं सरकार तो यह मंग करदा इनू तुरंत माल नूं लिफ्टिंग कराई जाए। जो टेंडर वाले को गड्डी नहीं हैगी इन्हां टेंडर कैंसल करके ठेका रद्द करके आड़तियां दे नाल कर दिता जाए। जे कोई आड़ती कोई माल ढोंदा उन्होंने किराया भी नहीं मिलता। पिछले समय पिछले किराए लैण वाले जिन्होंने कोई टेंडर वाले को दिते आ वो आप इहो इन्हां दे मन च आ गया भी आड़तियां माल ढो देना है। जिहड़ा कोई पैसा वो रगड़ जाते खा जाते आड़तियां नूं वो टेंडर का माल का किराया ढोया होया भी नहीं मिलता।